Welcome back everyone. Today we are going to start with section 17, that is an apportionment of credit and blocked credits. Now listen, in the last lecture what we did was section 16 and rule 36 and rule 37. So what was the section 16? Section 16 was the basic condition about the availment of ITC. What condition one need to fulfill to avail an ITC, that is what we understood under section 16. Under section 17, we need to understand there are certain credits which are not available. Not just that, in certain cases, credit would be available on a proportionate basis. So those provision we need to study under section 17. But before I start with section 17, we need to understand that as and when a person is paying tax on his purchases, which is known as input tax, first he need to ensure that whether he is eligible to avail a credit under 16 or not. Once he fulfills the condition of section 16, then there is a question of section 17 restriction is arising. So basically section 16 has put certain condition about availment, that for the purpose of availment these are the conditions you need to fulfill, while section 17 is talking about the reversal or blockage or apportionment of credit. Apportionment in the terms of when credit is available, when the credit is not available in that context. So by keeping this thing in mind, we need to understand. Let's start with subsection 1, 17.1. Please pay attention everyone. Where the goods or a services or a both are used by a registered person, partly for the purpose of any business and partly for other purpose. Partly for the purpose of business and partly for other purpose, the amount of credit shall be restricted to, so much of input tax as is attributable to the purpose of business, So what they are saying, basically, being a registered person, obviously the everything we are discussing under this chapter of ITC is applicable to registered person, because the only registered person can avail an ITC. Unregistered person cannot avail an ITC. So wherever you will found the terminology relating to an SSE, you will found a terminology called a registered person. You will never found a taxable person or a supplier or the recipient sort of terminology. So always the terminology which is being used is a registered person. So when a registered person has purchased, so ye jo baat kar rahe hain yahan pe, where goods or a service or both, to ye kiske baat kar rahe hain, ye baat kar rahe hain inputs ki, purchases ki, procurement ki. So when any registered person purchase certain goods or services on which he has paid tax, but partly out of those goods used for the purpose of business and partly it has been used for other purpose, so that could be the personal purpose also. So in that case your credit is restricted only to the extent it is attributable to the purpose of business. Just for an example, if I am having an Amul parlor, so my purchases would be different type of ice creams and other milk, curd, there are so many other related milk product, cheese and butter and paneers and all that. Now out of this, if I am partly using it for my personal purpose, partly I am using for the purpose other than the business basically, so ITC would not be available to me
on an amount or on those goods or those milk product which I have used for the purpose other than business. क्योंकि ये बात तो सेक्शन 16 में भी बहुत क्लियरली बोला था कि आपको क्रेडिट मिलेगी टू द एक्सटेंट इट इज बीइंग यूज्ड फॉर द पर्पस ऑफ बिजनेस फॉर द फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस. सो अगर आप अपने इनपुट और यहाँ पे टर्मिनोलॉजी यूज किए देखो अच्छे से समझ लो गुड्स और अ सर्विसेज की. सो व्हेन दे आर सेइंग गुड्स और अ सर्विसेज दैट इंक्लूड गुड्स इंक्लूड टू थिंग्स इट इंक्लूड्स इनपुट इट इंक्लूड्स कैपिटल गुड्स बोथ. यहाँ पे स्पेसिफिक अगर इनपुट वर्ड यूज किया होता ना तो वी कुड हैव रिस्ट्रिक्टेड इट ओनली टू द रॉ मटेरियल. यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है गुड्स एंड गुड्स इंक्लूड बोथ इनपुट एज वेल एज कैपिटल गुड्स. सो आई विल पुट इन दिस वे दैट इन एनी केस इफ योर इनपुट कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विसेज इफ इट इज बीइंग यूज्ड बाय द रजिस्टर्ड पर्सन पार्टली फॉर द पर्पस ऑफ बिजनेस एंड पार्टली फॉर द पर्पस अदर देन बिजनेस देन द क्रेडिट शैल बी रिस्ट्रिक्टेड ओनली टू सो मच ऑफ इनपुट टैक्स एज इट इज एट्रीब्यूटेबल टू द पर्पस ऑफ बिजनेस. तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ क्रेडिट नहीं मिलेगा. So in that case, credit is restricted only to the extent it is being used for the purpose of business. तो इसका रूल है, आगे हम रूल पढ़ेंगे कैसे कैलकुलेशन होता है, कल वो रूल स्टार्ट करेंगे तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से प्रोपोर्शनल रिवर्सल निकालना है, कैसे कैलकुलेशन होता है तो वो आगे रूल जैसे पढ़ेंगे तो उसमें बहुत क्लियरली मैकेनिज्म एक्सप्लेन किया हुआ है. तो जब हम वो पढ़ेंगे तब हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा. अभी फॉर एन टाइम बींग सिर्फ हमें ये समझना है दैट द क्रेडिट इज एट्रीब्यूटेबल ITC इज अवेलेबल ओनली टू द एक्सटेंट व्हेन दोज इनपुट कैपिटल गुड्स या इनपुट सर्विसेज आर यूज्ड फॉर द पर्पस ऑफ बिजनेस. अगर बिजनेस के अलावा किसी और पर्पस के लिए आपने यूज़ किए हैं ये सारी चीज़ें तो आपको टू द एक्सटेंट इट इज यूज फॉर द पर्पस अदर देन बिजनेस ITC आपको नहीं मिलेगा. सो दैट इज समथिंग विच फॉर एन टाइम बींग वी नीड टू अंडरस्टैंड. लेट सी फॉर द सब रूल subsection 2. What subsection 2 is saying, please pay attention. Where the goods or a services or a both are used by a registered person. वापिस से वही वर्ड आया है. Goods or a services or a both are used by a registered person. Registered person partly for affecting taxable supply and including zero rated supply and partly for affecting exempt supply under the said act, the amount of credit shall be restricted to so much of input tax as it is attributable to such taxable supply including zero rated supply. Now understand what the whole crunch of the whole subsection 2 is. Let's understand. See, when you are purchasing again in the same way what we understood in the subsection 1, here also we need to understand that when you are procuring certain goods, now that goods could be your input, your capital goods, or it could be your input services. So when you are procuring your input services or capital goods, and then you are using the said input capital goods or input services for two purposes. It could be possible for two purposes. Everyone, please pay attention to what I am trying to bring to you. Aap apne input dhyan se sunna hai, because ye सबसेक्शन 1 और सबसेक्शन 2 पे ही पूरे आगे के कुछ रूल्स हैं जो बेस हैं. तो ये इसको आपको एकदम क्लियर होना चाहिए. इसी सेक्शन में से आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो सकता है एट इंटर एंड फाइनल बोथ लेवल. तो ITC में से अगर कोई पूछना है इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक है तो ये 17.2 और 17.1 हो सकता है एंड सम पोर्शन ऑफ 17.5. सो आखिर पूरे ITC में से ये चैप्टर ये टॉपिक प्रैक्टिकल बड़े क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है. सेक्शन 16 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है for objective or a small or a theory sort of question. Jabki 17 is more important for a practical question. So by keeping that purpose in your mind, let's try to understand what basically they are trying to say. And then we'll try to compare one and two both and try to conclude in a way that we can understand in a more better way. Let's see further. What they are saying that when input
So I am not using the term goods. Goods ko maine alag hi term de diya hai. That is an input or capital goods. So when input capital goods या फिर input services सारे या इनमें से कुछ आप दो purpose के लिए use कर सकते हो या तो सबसे पहले देखो bifurcation इस तरीके से करते हैं basically आपने कुछ purchase किया input capital goods input services तो सबसे पहला bifurcation रहेगा क्या रहेगा कि are you using it for business purpose or you are not using it for business purpose तो ये flow chart के जैसा मैं आपको समझाने का try कर रहा हूँ तो आप अपने आप अपने हिसाब से फिर बना देना आप जब भी कुछ procure करते हो तो पहला bifurcation क्या रहेगा कि 17-1 वाला 17-1 क्या बोल रहा है कि आपने जो input capital goods input services procure की है क्या आप business purpose के लिए use कर रहे हो या फिर other than business purpose के लिए use कर रहे हो क्योंकि अगर आप business purpose के लिए use कर रहे हो तो आपको ITC मिलेगा अगर आप other than business purpose के लिए use कर रहे हो तो आपको ITC नहीं मिलेगा so आपने आपके total purchases में से पहले वो bifurcation कर दिया पहले वो bifurcation कर दिया कि आप कितना business purpose के लिए use कर रहे हो कितना other than business purpose के लिए use कर रहे हो निकाल दिया कि भाई जो other than business purpose के लिए use करते थे उसको निकाल देते हैं क्या रह जाता है so for example हमने क्या किया कि हमने टोटल हमारी आईटीसी थी 1,00,000 रुपए की टोटल आईटीसी थी 1,00,000 रुपए की लेकिन उसमें से 20,000 की आईटीसी ऐसी थी जो हमने पे तो किया था टैक्स लेकिन वो आईटीसी या फिर वो आईटीसी जिस पे लगी है दैट इज योर गुड्स और सर्विसेज वो हमने अदर देन बिजनेस पर्पस के लिए यूज किया था तो आउट ऑफ टोटल 1,00,000 वी वुड बी एबल टू अवेल द क्रेडिट ऑफ ओनली 80,000 वी वुड बी एबल टू अवेल द क्रेडिट ऑफ ओनली 80,000 सो हम ये 80,000 का जब आईटीसी क्लेम कर रहे हैं तो भी सेकंड लेवल का फिल्ट्रेशन क्या आएगा कि जो बाकी रह गए जो आपने बिजनेस के लिए यूज किए हैं तो वहां पे एक और बाइफर्केशन आता है वो होता है 17-2 का सो पहला बाइफर्केशन तो क्या था हमारा 17-1 का कि आपने जितने भी इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विसेज परचेस किए हैं उसमें से कितने सबसे पहले तो बिजनेस के लिए यूज किए हैं और कितने अदर देन बिजनेस के लिए यूज किए हैं बिकॉज अदर देन बिजनेस के लिए जो आपने यूज किए हैं उसकी आपको आईटीसी नहीं मिलने वाली है आपको आईटीसी सिर्फ मिलेगी उसकी जो आपने बिजनेस पर्पस के लिए यूज किए हैं आपको आईटीसी सिर्फ मिलेगी उसकी जो आपने सिर्फ बिजनेस पर्पस के लिए यूज किए हैं अगर आपने कोई गुड्स या सर्विसेज अदर देन बिजनेस पर्पस के लिए यूज किए हैं तो आपको आईटीसी नहीं मिलेगी वो निकाल दिया 17-1 ये था हमारा 17-1 तो 17-1 निकलने के बाद जो रह जाता है उसमें से फर्दर बाइफर्केशन होता है दैट इज फॉर 17-2 नाउ अंडरस्टैंड द लॉजिक ऑफ 17-2 सबसे पहले लॉजिक समझते हैं 17-2 का उसके बाद वापस से फ्लो चार्ट अंडरस्टैंड करेंगे 17-2 ऐसा बोल रहा है कि आपके पास जो आईटीसी रह गई आफ्टर फिल्ट्रेशन ऑफ 17-1 वो जो आईटीसी है वो किस पे है आपके इनपुट पे है कैपिटल गुड्स पे हो सकती है या फिर इनपुट सर्विस पे हो सकती है ये इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस आप बिजनेस में तो यूज कर रहे हो दैट आई अग्री लेकिन वो बिजनेस के अंदर भी आप अपने जो फिनिश गुड्स के लिए या फिर आपके आउटवर्ड सप्लाई के लिए जो यूज कर रहे हो वो आउटवर्ड सप्लाई टैक्सेबल है या एग्जम्प्ट है क्यों क्योंकि अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई दैट कुड बी ऑफ गुड्स दैट कुड बी ऑफ सर्विसेज आई एम अगेन सेइंग दैट कुड बी ऑफ गुड्स और दैट कुड बी ऑफ सर्विसेज अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट है अगर आपका आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट है तो आपको वो आउटवर्ड सप्लाई पे टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है अगर आपको अपने आउटवर्ड सप्लाई पे टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है तो फिर आप आईटीसी का करोगे क्या आप समझ रहे हो सो इफ आई एम मेकिंग ए सप्लाई ऑफ गुड्स और अ सर्विसेज इफ आई एम मेकिंग ए सप्लाई ऑफ गुड्स और अ सर्विसेज ऑन विच इफ आई एम नॉट सपोज टू पे जीएसटी ऑन विच आई एम नॉट सपोज टू पे जीएसटी देन आईटीसी लेके मैं क्या करूंगा अगर मैंने इनपुट पे कैपिटल गुड्स पे इनपुट सर्विसेज पे अगर टैक्स पे किया है दैट इज इनपुट टैक्स आई हैव पेड ऑन माय परचेजेस लेकिन मेरे फिनिश गुड्स पे अगर टैक्स नहीं लगता है क्योंकि वो एग्जम्प्ट है तो फिर मैं आईटीसी लेके करूंगा क्या और ध्यान से सुनना यहाँ पे एग्जम सप्लाई की डेफिनेशन आप एक बार देख लेना मैं आपको अभी समरी बता देता हूँ एग्जम सप्लाई की डेफिनेशन में इवन नॉन जीएसटी सप्लाईज आर ऑल्सो इंक्लूडेड इवन नॉन जीएसटी सप्लाईज आर ऑल्सो इंक्लूडेड क्या है नॉन जीएसटी सप्लाई पेट्रोलियम क्रूड और वो जब था ना पूरा हाई स्पीड डीजल ऑयल फिर था हमारा एविएशन टर्बाइन फ्यूअल तो नेचुरल गैस तो वो सारी चीजें थी विच इज एन आउटसाइड द परव्यू ऑफ जीएसटी तो एग्जम सप्लाई में
जो एग्जम्प्ट है, एग्जम्प्ट किसे बोलते हैं सबसे पहले हम समझ लेते हैं, एग्जम्प्ट उसे बोलते हैं जिस पे एक्ट एप्लीकेबल था लेकिन फॉर एन टाइम बीइंग टैक्स इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी पेड, उसे हम नॉर्मल एग्जम्प्ट बोलते हैं। जबकि नॉन लेवियेबल गुड्स उसे बोलते हैं, या फिर नॉन लेवियेबल प्रोडक्ट या सर्विस उसे बोलते हैं जिस पे जीएसटी लगता ही नहीं है। लेकिन फॉर द पर्पज ऑफ सेक्शन 17 एग्जम्प्ट सप्लाई का डेफिनेशन आप समझो, तो एग्जम्प्ट सप्लाई ऑल्सो इंक्लूड्स द सप्लाई on which GST is not payable because of any reason, that any reason could be any one out of this by way of exemption or by way of non-GST supply, तो वो केस में भी उसको exempt ही माना जाएगा, वापिस से समराइज करते हैं, 72 कब आएगा, 72 पे आने से पहले हम 17(1) को क्रॉस करेंगे। 17(1) में हमने क्या bifurcation किया कि हमारी जो टोटल परचेजेस थी, वो टोटल परचेजेस में से मैंने कितने गुड्स या सर्विसेज मेरे अदर देन बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ किए हैं, कितने गुड्स या फिर सर्विसेज मैंने टैक्सेबल पर्पस के लिए यूज़ किए हैं, टू द एक्सटेंट आई हैव यूज फॉर एग्जम पर्पस, आईटीसी इज नॉट अवेलेबल, आईटीसी वुड बी अवेलेबल। मैं एट द एंड ऑफ द सेशन ना एक और चीज करूंगा, आई विल प्रिपेयर अ चार्ट विच कैन हेल्प यू टू अंडरस्टैंड टू डाइजेस्ट व्हाट इज 17(1), 17(2). उसमें से हमने निकाला कि भाई कौन कौन सी आईटीसी है जो आपको मिल सकती है 17(1) में से। फिर आए हम 17(2) में, तो 17(2) में हमें क्या बोला गया, 17(2) में ये बोला गया कि इसमें से कितनी आईटीसी है, कितने इनपुट कैपिटल गुड्स, इनपुट सर्विसेज ऐसी है जो आपने यूज की है फॉर एन एग्जम पर्पस, क्योंकि अगर आपने कोई इनपुट कैपिटल गुड्स या इनपुट सर्विसेज एग्जम पर्पस के लिए यूज किया है तो उस पे भी आईटीसी आपको नहीं मिलेगी। आपको आईटीसी सिर्फ मिलेगी इन अ केस where you are using those input capital goods input services for taxable purpose. Are you getting? Now when we are understanding the taxable supply, to samajh lo zero rated supply is treated as a taxable supply even though you opt to not to pay tax. बिकॉज जीरो रेटेड सप्लाई में मैंने पहले बोला था ना, हम क्लासरूम में थे तब मैंने एक्सप्लेन किया था रिफंड के मैकेनिज्म में कि जीरो रेटेड सप्लाई दो तरीके से पॉसिबल है, एक है कि आप अपने आउटपुट टैक्स पे करो और उसका रिफंड क्लेम करो, दूसरा है कि आप कुछ टैक्स ही पे ना करो और आईटीसी का रिफंड क्लेम करो। और जीरो रेटेड सप्लाई किसे बोलते हैं, आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो उसे जीरो रेटेड सप्लाई बोलते हैं, या फिर आप सप्लाई कर रहे हो एसईजेड को या एसईजेड यूनिट को तो उसे भी हम जीरो रेटेड सप्लाई ही बोलते हैं। सो जीरो रेटेड सप्लाई में आपके पास दो ऑप्शन थे, मैंने बोला था कि एक अपने आउटपुट टैक्स पे करो जीरो रेटेड सप्लाई में, और जो कुछ भी आपने आउटपुट टैक्स पे किया है उसकी उसका रिफंड आप क्लेम कर रहे हो। दूसरा ऑप्शन क्या है आपके पास, कि दूसरा ऑप्शन है कि आप आउटवर्ड सप्लाई पे कुछ टैक्स पे ना करो और अपना इनपुट टैक्स क्रेडिट का रिफंड क्लेम करो, इनपुट टैक्स ऑफ इनपुट एंड इनपुट सर्विसेज का रिफंड क्लेम करो। अगर आप ऑप्ट करते हो जीरो रेटेड सप्लाई के केस में ऑफ नॉट पेइंग टैक्स ऑन योर आउटवर्ड सप्लाई एंड यू आर प्लानिंग टू क्लेम द रिफंड ऑन योर इनपुट, तो वो केस में भी भले ही जीरो रेटेड सप्लाई पे टैक्स पे नहीं हुआ है फिर भी उसे एग्जम्प्ट नहीं माना जाएगा, उसे माना जाएगा क्या, टैक्सेबल सप्लाई। क्योंकि अगर यहां पे हमने उसको एग्जम्प्ट मान लिया तो क्या हो जाएगा, बिकॉज ऑफ 17(2) उस पे आईटीसी रिवर्स करनी पड़ जाएगी, तो आईटीसी रिवर्स कर दी तो फिर मैं रिफंड कैसे क्लेम करूंगा।
सो आईटीसी रिवर्स भी करूँ और रिफंड भी क्लेम करूँ, वो दो दो चीज़ें तो नहीं हो सकती ना। तो वी नीड टू टेक अ स्टैंड कि हम जीरो रेटेड सप्लाई को क्या माने, एग्जम माने या टैक्सेबल माने। तो यहाँ पे ये कंक्लूजन आ जाता है 17(2) में कि जीरो रेटेड सप्लाई को एग्जम सप्लाई नहीं माना जाता है, जीरो रेटेड सप्लाई को माना जाता है टैक्सेबल सप्लाई। इवन दो यू ऑप्ट नॉट टू पे टैक्स ऑन योर आउटवर्ड सप्लाई, फिर भी उसे माना जाएगा टैक्सेबल सप्लाई, फिर भी उसे माना जाएगा टैक्सेबल सप्लाई। सो दैट इज समथिंग विच वी नीड टू अंडरस्टैंड वेरी क्लियरली। फाइन, सो लेट्स अगेन समराइज 17(1), 17(2). मुझे पता है मैं रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ अगर समझ में नहीं आया ना तो आगे आपको रूल 42 उसमें तो कुछ समझ में नहीं आएगा। सो ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ। देयर आर थ्री बायफर्केशन ऑफ 17(1). 17(1) में तीन बायफर्केशन है। बायफर्केशन किसका हो रहा है? इनपुट कैपिटल गुड्स, इनपुट सर्विस, इनपुट कैपिटल गुड्स, इनपुट सर्विस। तीन बायफर्केशन, पहला है इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर बिजनेस पर्पस। इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विसेज यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर बिजनेस पर्पस, क्रेडिट इज अवेलेबल ऑन दिस। दूसरा बायफर्केशन आता है 17(1) का, इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस यूज एक्सक्लूसिवली फॉर नॉन बिजनेस पर्पस, नो आईटीसी वुड बी अवेलेबल ऑन दिस। तीसरा बायफर्केशन आता है इनपुट इनपुट सर्विस एंड कैपिटल गुड्स पार्टली यूज फॉर एग्जम पर्पस, पार्टली यूज फॉर बिजनेस पर्पस, पार्टली यूज फॉर अदर देन बिजनेस पर्पस। तो यहाँ पे आपको प्रोपोर्शनेट क्रेडिट मिलेगा टू द एक्सटेंट एट्रीब्यूटेबल टू द बिजनेस पर्पस। ये 17(1) का बायफर्केशन आ गया। अभी 17(1) से जो आईटीसी निकल के आई वो आती है 17(2) में, तो 17(2) में भी यही वाला बायफर्केशन है लेकिन कुछ अलग तरीके से, लेकिन कुछ अलग तरीके से। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो कुछ भी 17(1) में से निकल के आया है द क्रेडिट विच इज अवेलेबल टू यू आउट ऑफ 17(1), तो यहाँ पे ये बायफर्केशन इस तरीके से हम करते हैं। क्या करते हैं बायफर्केशन? बायफर्केशन में ऐसा है कि इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विसेज यूज एक्सक्लूसिवली फॉर अ टैक्सेबल पर्पज, एंड व्हेन आई से टैक्सेबल पर्पज तो टैक्सेबल सप्लाई इंक्लूड जीरो रेटेड सप्लाई। सो व्हेन इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विसेज आर यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर टैक्सेबल पर्पज, so when it is being exclusively used for a taxable purpose, meaning thereby I need to pay output tax on the supplies, so when it is being used for exclusively taxable purpose, ITC would be available to me. When ITC is available to me on this, तो second category आता है क्या? Input capital goods, input services used exclusively for exempt purpose. Used exclusively for exempt purpose, तो यहाँ पे ITC आपको नहीं मिलेगा। ये दूसरा bifurcation 17(2) का। तीसरा बायफर्केशन क्या आता है? तीसरा बायफर्केशन है कि व्हेन इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विसेज आर पार्टली यूज फॉर एग्जम पर्पस, पार्टली यूज फॉर टैक्सेबल पर्पस। इन दैट केस अगेन प्रोपोर्शनेट क्रेडिट टू द एक्सटेंट इट इज यूज फॉर टैक्सेबल पर्पस वुड बी अवेलेबल टू यू, टू द एक्सटेंट इट इज यूज फॉर एग्जम पर्पस इट इज रिक्वायर्ड टू बी रिवर्स, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी अवेल्ड एट 17(1), सो नाउ इट इज रिक्वायर्ड टू बी रिवर्स, नाउ इट इज रिक्वायर्ड टू बी रिवर्स्ड। ठीक है, सो अभी ये प्रपोजल रिवर्सल 17(1) का और 17(2) का कैसे करेंगे, दैट इज समथिंग विच इज कवर्ड इन अ रूल दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड बाय वे ऑफ प्रैक्टिकल एग्जांपल। सो इन अ फर्दर लेक्चर वी आर गोना स्टडी इट इन अ डिटेल। सो अभी टाइम बीइंग हमें 17(1), 17(2) में इतना ही समझना था कि आप बिजनेस पर्पज के लिए यूज कर रहे हो तो आईटीसी मिलेगा, आप टैक्सेबल पर्पज के लिए यूज कर रहे हो तो आपको आईटीसी मिलेगा, आप अदर देन बिजनेस पर्पज के यूज कर रहे हो तो आईटीसी नहीं मिलेगा, आप एग्जाम पर्पज के लिए यूज कर रहे हो तो आईटीसी नहीं मिलेगा, आप पार्टली यूज कर रहे हो तो प्रोपोर्शनेट क्रेडिट आपको मिलेगा। सो दैट इज अ क्रंच ऑफ 17(1) and 17(2). आई होप एवरीवन अंडरस्टूड दिस। नाउ लेट्स मूव फर्दर, लेट्स गो टू 17(3). व्हाट 17(3) इज सेइंग, लेट 17(3) इज सेइंग, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। The value of exempt supply under subsection 2, the value of exempt supply under subsection 2 shall be such as may be prescribed and shall include the supply on which recipient is liable to pay on a reverse charge basis, transaction in security, sale of land, and subject to clause B of paragraph 5 of schedule 2, sale of building. So, ye subject to is with the sale of building. Now, understand? Ye basically, main kyun bataya? Ye it's a kind of an
more detailed explanation which they are trying to give. मैंने जैसे बोला कि आपको एक चीज़ तो देखना ही है, बिकॉज मैं जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन इसका कराऊंगा तो आपको ये समझाऊंगा कि किस तरीके से एग्जाम का कैलकुलेशन होता है. बट बिफोर दैट, एज अ पार्ट ऑफ योर होमवर्क, यू नीड टू गो थ्रू द डेफिनेशन ऑफ एग्जाम सप्लाई इन अ डिटेल, वर्ड टू वर्ड जाके पढ़ लेना कि क्या इंक्लूड होता है क्या इंक्लूड नहीं होता है. आपका यहाँ पे सबसेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 17, ये इसका ही एक एक्सटेंडेड वर्जन आप मान के चलो, इसका ही आप एक्सटेंडेड वर्जन मान के चलो. So let's see what this section 17.3 is saying. Section 17.3 is saying that value of exam supply would be as may be prescribed. So supply, exam supply है जिसपे tax pay नहीं हुआ है. तो अगर जिसपे tax pay नहीं हुआ है तो obviously चीज़ है वो section 15 में उसका valuation नहीं हुआ होगा ना, because section 15 में तो valuation उसका करते हैं जहाँ पे मुझे tax pay करना है. The amount on which tax is required to be paid, उसी का सिर्फ valuation करेंगे. तो सेक्शन 15 इज नॉट कवरिंग दिस, बिकॉज ट्रांजेक्शन वैल्यू इज द वैल्यू ऑन विच द ट्रांजेक्शन इज हैपनिंग एंड ऑन विच टैक्स इज रिक्वायर्ड टू बी पेड. तो यहाँ पे प्रपोजल रिवर्स करना है तो वहाँ वैल्यू का कुछ यूज रहेगा. आगे डिटेल में समझेंगे जब सब पढ़ते हैं इसके रिस्पेक्टिव रूल, तो आगे डिटेल में समझेंगे. लेकिन अभी आपको बता दूं कि ये प्रपोजल रिवर्सल हो रहा है ऑन द बेस ऑफ वैल्यू ऑफ सप्लाई, वैल्यू ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स एंड वैल्यू ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस, इसके बेस पे ही प्रपोजल रिवर्सल हो रहा है. सो नाउ अंडरस्टैंड, द वैल्यू ऑफ एग्जाम सप्लाई will be as may be prescribed. तो एक ये पार्ट हो गया. और क्या बोल रहा है, that exam supply includes and shall include आ रहा है ना, exam supply includes. तो मैंने पहले जैसे बोला कि exam supply includes the supplies which are time being exempted from tax on which tax is not required to be paid. तो वो तो आएगा obviously, लेकिन in addition to it there are something more which they are also trying to cover as a part of exam supply. What is that? Shall include the supply on which the recipient is liable to pay tax on reverse charge basis. Now what they are trying to say is, you need to just think as if a lawyer. Fine. So if you are a lawyer, if you are making certain supplies, so that supply of services by an advocate or a firm of advocate, those legal services are covered under reverse charge mechanism. These legal services are covered under reverse charge mechanism. So being a lawyer, supply ye exempt nahi hai. Aap samajh lo. Ye jo lawyer supply kar raha hai services, to ye supply exempt nahi hai. Hota kya hai? Ki just lawyer is pe GST pay nahi kar raha hai. Recipient business entity is pe GST pay kar rahi hai. Because of reverse charge mechanism. Supply exempt nahi hota hai yahan pe. Phir bhi kya bola hai yahan pe 17.3 mein? के लॉयर के लिए, लॉयर के लिए, एडवोकेट के लिए ये सप्लाई या फिर वो सारे सप्लाई जो कि रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में कवर हो रहे हैं, वहां पे सप्लायर इज नॉट पेइंग एनी जीएसटी ऑन दोस ट्रांजैक्शन, तो वो सप्लायर के लिए तो इट इज एज गुड एज एग्जम्प्टेड. हाँ, रेसिपिएंट के लिए टैक्सेबल है, लेकिन सप्लायर के लिए तो ये क्या है, एग्जम्प्ट ही है. सो अगर सप्लाई मेरा एग्जम्प्ट हो जाता है, मेरा आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट हो जाता है, तो मुझे मेरे इनपुट पे आईटीसी नहीं मिलेगी. मेरे इनपुट कैपिटल गुड्स, इनपुट सर्विसेज पे मुझे आईटीसी नहीं मिलेगी. वही तो हमने 17.2 में समझा कि अगर मेरा आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट है तो मुझे मेरे इनपुट कैपिटल गुड्स, इनपुट सर्विसेज पे आईटीसी नहीं मिलेगी. सो यही चीज को मोर एक्सटेंडेड वर्जन के फॉर्म में बोला है 17.3 में, कि जो सर्विसेज या जो गुड्स, जो सप्लाई बेसिकली आरसीएम में कवर होते हैं, जहां पे सप्लायर इज नॉट पेइंग टैक्स, दो द रिसिपिएंट इज पेइंग टैक्स एज अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, बट द सप्लायर इज नॉट पेइंग जीएसटी, तो फॉर अ सप्लायर दिस पर्टिकुलर सप्लाई ऑन विच आरसीएम इज एप्लीकेबल विल बी ट्रीटेड एज गुड एज एग्जम्प्टेड, विल बी ट्रीटेड एज गुड एज एग्जम्प्टेड. सो नाउ देयरफॉर आईटीसी टू सच सप्लायर इज नॉट अवेलेबल. सो एडवोकेट को जो हमने एग्जाम्पल लिया उसमें उसको आईटीसी नहीं मिलेगी, क्योंकि एडवोकेट की सर्विसेज या तो स्पेसिफिकली एग्जम्प्ट है या तो कवर है आपके रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में. ठीक है, सो इसलिए लॉयर को, एडवोकेट को कभी आईटीसी मिलेगी नहीं, लॉयर को, एडवोकेट को कभी आईटीसी मिलेगी नहीं. सो दैट वाज द फर्स्ट पॉइंट. सेकंड पॉइंट इज, transaction in securities are also treated as an exempt supply because this something specifically included under 17.3, transaction in security.
Sale of land also included. That sale of land is also included as a exempt supply. And sale of building is also included under an exempt supply. Lekin uske aage likha hua hai subject to clause B of paragraph 5 of schedule 2. Matlab, agar aapka building construct hota hai, जिस पे आपको जीएसटी पे करना पड़ता है, कब पे करना पड़ता है? हाँ, ये हमने क्लास में डिस्कस किया था कि अगर कंप्लीशन सर्टिफिकेट से पहले अगर आप कुछ पैसा लेते हो तो वो टैक्सेबल सर्विस हो जाता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग सर्विसेज आ जाता है. लेकिन अगर आपने कंस्ट्रक्शन होने के बाद, बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होने के बाद बिल्डिंग को बेचा तो वो इमूवेबल हो जाता है, तो उस पर जीएसटी नहीं लगता है. हाँ, अगर आपने कंस्ट्रक्ट होने से पहले कंप्लीशन सर्टिफिकेट या फर्स्ट ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट से पहले अगर आपने कुछ पैसा ले लिया तो दैट वुड बी ट्रीटेड एज अ सर्विस एंड दैट वाज सब्जेक्ट टू जीएसटी. सो अगर आप बिल्डिंग बेच रहे हो आफ्टर कंप्लीशन सर्टिफिकेट, आप बिल्डिंग बेच रहे हो आफ्टर कंप्लीशन सर्टिफिकेट या फिर आफ्टर गेटिंग फर्स्ट ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट, सो इन दैट केस इट इज एज गुड एज इमूवेबल एंड देयर इज नो जीएसटी व्हिच इज रिक्वायर्ड टू बी पेड. सो अगर आप बिल्डिंग बेच रहे हो आफ्टर कंप्लीशन सर्टिफिकेट देन इट इज एग्जेम्प्ट सप्लाई. अगर आप बिल्डिंग बेच रहे हो बिफोर कंप्लीशन सर्टिफिकेट by way of charging money or getting money, so that would be subject to GST, then it is not exempted. So, इसीलिए यहाँ पे बहुत clearly बोला है that exempt supply include these three things: the supply on which reverse charge mechanism is applicable, transaction in security, sale of land, and subject to clause B of paragraph 5 of schedule 2, sale of building. Fine? और इसी का ही explanation दिया है that for the purpose of this section, subsection, the expression value of exempt supply shall not include the value of activity or transaction specified in schedule 3 except those specified in paragraph 5 of the said schedule. ठीक है, तो ये यहीं पे इसलिए हमने schedule 3 का भी bifurcation दिया हुआ है, schedule 3 का भी bifurcation यहाँ पे दिया हुआ है that it shall not include the value of the activity or the transaction specified in schedule 3. Fine. So this was something about your subsection 3. Let's come on subsection 4. Subsection 4. आज 17.4 तक करेंगे. अब बाय इवनिंग अगेन आई विल अपलोड 17.5. ठीक है, लेट्स सी 17.4. बैंकिंग कंपनी, सो दिस इज अ पर्टिकुलर क्लॉज और सबसेक्शन फॉर बैंकिंग कंपनी और फॉर अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. ये स्पेसिफिक सेक्शन है किसके लिए? बैंकिंग कंपनी के लिए एंड फॉर अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. सो बैंकिंग कंपनी और द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन including non-banking financial companies engaged in supplying services by way of accepting deposit, extending loans or advances. तो ये business कर रहे हैं ये लोग. कौन? Banking company and financial institution is supplying services by way of accepting deposit, extending loans or advances, shall have an option. तो यहां पे ऑप्शन है इनके पास. क्या ऑप्शन है? ऑप्शन है इनके पास कौन सा? इधर टू कंप्लाई विद द प्रोविजन ऑफ सबसेक्शन टू और टू अवेल एवरी मंथ अमाउंट इक्वल टू 50% ऑफ एलिजिबल इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑन इनपुट कैपिटल गुड्स एंड इनपुट सर्विसेज इन दैट मंथ एंड द रेस्ट शैल लैप्स. समझ लेते हैं क्या ऑप्शन है ये. समझ लेते हैं क्या ऑप्शन है ये. फॉर बैंकिंग कंपनी, नाउ अंडरस्टैंड, बैंकिंग कंपनी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आर मेनली इन द बिजनेस ऑफ एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, एक्सटेंडिंग लोन्स एंड एडवांसेस. दो अभी हमने एग्जम्पशन वाला चैप्टर नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैं अभी आपको समझा देता हूँ दैट एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, एक्सटेंडिंग लोन्स एंड एडवांसेस एंड एवरीथिंग आर कवर्ड अंडर एन एग्जम्प्ट सप्लाई. दिस आर समथिंग विच इज बीइंग कवर्ड अंडर एन एग्जम सप्लाई. दिस आर कवर्ड अंडर एन एग्जम सप्लाई. सो जब बैंक कोई एग्जम सप्लाई कर रही है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ बैंक एग्जम सप्लाई देती है, बैंक बहुत सारी और सर्विसेज भी देती है, लाइक डीडी बनाना. आपको बहुत सारे चार्ज करते हैं, एसएमएस का चार्ज आता है या फिर एलसी, तो एलसी का चार्ज आता है, डिस्काउंटिंग चार्ज होता है, बहुत सारे बिजनेस हैं बैंक के, फॉरेक्स को कन्वर्ट किया. बैंक सिर्फ ये तीन बिजनेस में नहीं होती, उसके अलावा भी बहुत सारे बिजनेस होते हैं जो कि सब्जेक्ट टू जीएसटी हो सकते हैं. तो ऑब्वियसली बैंक वुड बी इन अ बिजनेस जहां पे वो कुछ एक्सेप्टेंस ऑफ एफडी, एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट, एक्सटेंडिंग अ लोन और एडवांसेस, वो एग्जम्प्ट पोर्शन वाला बिजनेस है और कुछ बिजनेस है उनका टैक्सेबल वाला बिजनेस है. तो बैंक हर बार ये दोनों बिजनेस में होते हैं, टैक्सेबल भी बिजनेस में भी होते हैं और एग्जम्प्ट बिजनेस में भी होते हैं. तो अभी हमने 17.2 में वही तो पढ़ा कि अगर आप पार्टली टैक्सेबल सप्लाई करते हो, पार्टली एग्जम्प्ट सप्लाई करते हो,
पार्टली टैक्सेबल सप्लाई करते हो, पार्टली एग्जम सप्लाई करते हो, तो आपको क्या करना है, आपको प्रपोज नेट क्रेडिट मिलेगा कितना, टू द एक्सटेंट यूज फॉर अ टैक्सेबल सप्लाई। लेकिन बैंक को यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है कि आप या तो 17-2 फॉलो करो, जो यहाँ पे बोला है इधर टू कंप्लाई 17-2, तो उसमें क्या करना है, उनको वो पर्टिकुलर मंथ का जितना टोटल आईटीसी था, टोटल पर्टिकुलर मंथ का जितना आईटीसी था, वो आईटीसी का प्रोपोर्शनेट उन्होंने रिवर्स किया, प्रोपोर्शनेट रिवर्स किया, और प्रोपोर्शनेट रिवर्स करने के बाद जो बचता है टैक्सेबल के लिए वो आईटीसी उन्होंने ले ली। और दूसरा ऑप्शन क्या आता है कि अगर उनको ये कैलकुलेशन नहीं करना है 17-2 वाला, तो एक सीधा लमसम आंसर दिया उनको कि काम करो आप अपने मंथ का टोटल आईटीसी देख लो, किसका, इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस का टोटल अपने ये मंथ का पर्टिकुलर मंथ का। सो फॉर एग्जांपल मार्च महीने में आपका कितना आईटीसी आता है, सेक्शन 16 आपने कंप्लाई कर लिया, 17-1 आपने कंप्लाई कर लिया, अब कितना आईटीसी आता है आपका, तो ये सारा कंप्लाई करके हमारा टोटल आईटीसी आता है 17-1 के बाद, बोल रहा हूँ बिजनेस नॉन बिजनेस को कंप्लाई करने के बाद, कि भाई बिजनेस के लिए यूज हुई हो और सेक्शन 16 जिसने फुलफिल किया हो वैसी आईटीसी मेरी आ रही है 1,00,000 रुपए की, किस पे, इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस, तो ये तीनों पे एप्लीकेबल है, वो ध्यान देना, इनपुट कैपिटल गुड्स इनपुट सर्विस पे तीनों पे टोटल आईटीसी हो रही है कितनी मेरी, 1,00,000 रुपीज। तो ये 1,00,000 रुपीज की आईटीसी जो मेरी टोटल पूरे महीने मार्च महीने की हो रही है, या तो आप 1,00,000 रुपए का प्रोपोर्शनेट रिवर्स करो, कितना यूज हुआ टैक्सेबल के लिए, कितना यूज हुआ एग्जाम के लिए, या फिर दूसरा ऑप्शन है कि आप इसका सीधा 50% कर लो, 50% अवेल करो, बाकी का लैप्स हो जाएगा, रिवर्स कर देना है। सो आउट ऑफ 1,00,000 इधर यू अवेल 50,000 और यू अवेल प्रोपोर्शनेट। सो इफ यू आर ऑप्टिंग टू अवेल 50,000, तो रिमेनिंग 50,000 विल बी रिवर्स्ड इन दैट केस, रिवर्स्ड इन दैट केस। एंड लेट मी टेल यू वन मोर थिंग, दैट दिस ऑप्शन कैन बी एक्सरसाइज वंस इन अ ईयर, एंड वंस द ऑप्शन हैज बीन एक्सरसाइज देन यू कैनॉट विड्रॉ, वही लिखा हुआ है नेक्स्ट प्रोवाइजो में, वंस द ऑप्शन हैज बीन एक्सरसाइज शैल नॉट बी विड्रॉन ड्यूरिंग द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द फाइनेंशियल ईयर। सो कंपल्सन नहीं है, आपके पास ऑप्शन है, इन दोनों में से जो ऑप्शन आपको फॉलो करना है वो ऑप्शन आप फॉलो कर सकते हो। The second proviso is saying that provided further that the restriction of 50% shall not apply to the tax paid on the supplies made by a registered person to another registered person having the same permanent account number. So यहाँ पे क्या बोल रहे हैं ये लोग कि अगर आपको कोई services मिली है, एक branch को कोई services मिली है अपनी दूसरी branch से with the same PAN number, दोनों का separate registration था और ब्रांच की सर्विसेज मिली है आपको, बाय वे ब्रांच ट्रांसफर सर्विसेज कुछ मिली है, तो आपको ये 50% रिस्ट्रिक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा, मीनिंग दरबाय उसकी आप पूरी क्रेडिट ले सकते हो। अगर आपको बाय वे ऑफ ब्रांच ट्रांसफर कोई सर्विसेज मिल रही है, एक ब्रांच को कोई सर्विसेज मिल रही है अपनी कोई दूसरी ब्रांच से, तो वहां पे ये 50% रिस्ट्रिक्शन एप्लीकेबल नहीं होता है, मीनिंग दरबाय आपको इस पे पूरी आईटीसी मिलेगी, आपको इस पे पूरी आईटीसी मिलेगी। So that is something which we need to understand about section 17-4. 17-5 again require a more time. So we are not doing for a time being. In the next session, we'll be covering 17-5. So 17 pura baad mein, next session mein hum complete kar denge. Isko dhyan se samajh lena, revise kar lena, to 17-5 mein utna aapko achse samajh mein bhi aayega aur understand bhi kar payenge. Theek hai? Fine. Thank you. In case if you have any question, you can call me.